मम्मी 100 रुपए दो ना। चल नहीं है। मैडम मुझे ये आधी दर्जन कटोरिया दे दो। हाँ अभी देती हूँ, ये लो अपनी आधी दर्जन कटोरिया। ये चुरा लेता हूँ। मम्मी 100 रुपए दे रही हो क्या? बोला ना नहीं है, ये लो अपनी कटोरिया। अरे यहाँ से मेरी बाल्टी कहाँ गई? मम्मी के आने से पहले दरवाजे पर दीवार कर देता हूँ। अब इस बाल्टी में छेद करके लकड़ियाँ लगा देता हूँ। इसको इसके अंदर रख दूंगा। जरूर इसने ही चुराई होगी बाल्टी। ये क्या है? अब इस पे जल्दी से कलर कर देता हूँ। है ये ले। अरे चिंटू कहाँ गया? चलो बच गई जान। अरे कहाँ गया लड़का? वो रहा। ये इधर कहाँ जा रहा है? दादी आपका हैंड फ्रैक्चर है ना, इसलिए आपको कपड़े धोने में प्रॉब्लम होती होगी। दादी मैंने आपके लिए वॉशिंग मशीन बनाई है। पर बेटा ये कैसे चलती है? दादी अभी चला कर दिखाता हूँ। इसके अंदर कपड़े डालने हैं और सर्फ डालना है और इसको चालू कर देना है। ये देखो दादी, आज से तुम इसी में कपड़े धोना। बेटा तुम्हारे लिए एक लाइक तो बनता है। प्लीज लाइक का बटन दबा दो।